हेलो। ये आज हम यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोगों को बताएंगे कि खर्राटे क्यों आते हैं। एक्चुअली खर्राटे जो है इस समय आम समस्या हो गई है। खर्राटे क्यों आते हैं? सबसे पहले जो अगर आप फैटी हैं यानी कि पेशेंट कोई भी बंदा अगर मोटा है तो उसे खर्राटे आएंगे। किसी तरह से पार्शली ऑब्स्ट्रक्शन हमारी ब्रीदिंग में होता है तब खर्राटे आते हैं। नेजल यानी कि हमारा जो नाक है उसमें कोई पॉलिश वगैरह है तो वो खर्राटे आते हैं। और इसके अलावा साइनस अगर है तो उसमें भी खर्राटे आते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हमने बताई आपको, ये मेन कॉज हैं इसे खर्राटे आने के। खर्राटे कैसे क्यों आते हैं ये तो मैंने बता दिया। अब खर्राटे को दूर कैसे करेंगे ये हम बताएंगे। कि आप सिर्फ 2 आसन है, भुजंगासन और धनुरासन अगर रेगुलर करें तो खर्राटे से आप मुक्ति पा सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे करते हैं। सबसे पहले आप इस तरह से लेट जाएंगे, साइड से हाथ लाएंगे और हाथ के सहारे आप ऊपर का हिस्से को उठाएंगे, सांस लेते हुए ऊपर आएंगे। इस समय आपकी चेस्ट, बटक, आर्म्स सब पे प्रेशर आएगा और बैक मसल्स स्ट्रेच होंगे। ब्रीदिंग अब इसमें नॉर्मल ब्रीदिंग लेते रहेंगे, सांस को लेते रहेंगे, छोड़ते रहेंगे, फिर लेते रहेंगे, छोड़ते रहेंगे। 10 सेकंड से 20 सेकंड तक करेंगे। फिर सांस को छोड़ते हुए फिर नीचे आएंगे, फिर से सांस को लेते हुए ऊपर। इसी तरह से फिर सांस को नॉर्मल तौर पर लेते रहेंगे, छोड़ते रहेंगे। ये 10 से 20 सेकंड तक करेंगे और इस तरह से 3 से 5 बार करेंगे। इसी तरह से दूसरा आसन है, इसी तरह से ले जाएंगे, पैक करके धनुरासन। इसमें सांस को लेते हुए चेस्ट को और अपर ट्रंक को ऊपर खींचेंगे। इसमें आपकी थाइस मसल्स, बैक मसल्स, आर्म्स, सीने की मांसपेशी सब पे प्रेशर आएगा और इसमें नॉर्मल ब्रीदिंग लेते करेंगे, सांस को लेते रहेंगे, छोड़ते रहेंगे। ये भी 10 सेकंड से 20 सेकंड तक करेंगे, फिर सांस को छोड़ते हुए रिलैक्स। इसी तरह से फिर से सांस को लेते ऊपर आएंगे, नॉर्मल सांस लेते रहेंगे, छोड़ते रहेंगे। ये भी 10 से 20 सेकंड तक, ठीक है, रिलैक्स। ये भी 3 से 5 बार रेगुलर करेंगे और तो 3 से 4 हफ्ते में आपको फर्क दिखेगा और खर्राटे से मुक्ति मिल जाएगी।